Hello everyone. I hope that everyone are fine and good. Okay, so moving to our poem 5, that is in Coromandel Fishers. Okay, Coromandel Fishers, ma'am, this story written by Sarojini Naidu. Okay, so it's a short poem and sweet poem. ओके और कोरोमंडल मीन्स एक जगह है इन इंडिया. कोरोमंडल फिशर्स मतलब फिशर्स तो जो मछलियाँ पकड़ते हैं उसको बोलते. राइज ब्रदर राइज द अवेकनिंग स्काइज pray to the morning light, the wind lies asleep in the arm of the dawn like a child that has cried all night. Okay, so यहाँ पे पोइट बोल रहा है कि मतलब जो फिशरमैन है उसके लिए कि राइज ब्रदर राइज द अवेकनिंग स्काई, मतलब स्काई भी अभी उग गई, तो चलो गेट अप एंड लेट्स गो फॉर द वर्क. प्रे टू द मॉर्निंग लाइट, और मॉर्निंग लाइट भी आ गई, सो वी हैव टू गेट बैक टू द वर्क. द विंड लाइट अस्लीप इन द आर्म्स ऑफ द ड्रॉन, और मतलब अभी हवा थोड़ी थोड़ी सो रही है, एंड दे आर स्लीपिंग इन द आर्म्स ऑफ द ड्रॉन लाइक अ चाइल्ड दैट हैज क्राइड ऑल नाइट, मतलब रात भर वो हवा इतनी तेज़ थी, वो बच्चों की छोटे बच्चों की तरह वो रो रही थी, एंड अभी एंड क्राइड ऑल नाइट, अभी वो सो रही है रात भर, मतलब बहुत रोई, मतलब बहुत तेज़ हवा बह रही थी और अभी आराम से सो रही है. कम लेट्स अस गैदर अवर नेट फ्रॉम द शोर एंड सेट अवर catamarans free to capture the leaping wealth of the tides, for we are the sons of the sea. So in the four lines the poet is telling चलो फटाफट let us gather our net, हमारे नेट ले लेते, एंड फ्रॉम द शोर हम शोर से नेट कलेक्ट एंड सेट अवर काटमोड्स, मतलब सेलिंग बोट्स विद टू पैलर फ्लोटिंग, मतलब अपनी बोट पानी में बहाते. लीपिंग फ्री टू कैप्चर द लीपिंग वेल्थ ऑफ द टाइड, मतलब लीपिंग वेल्थ मतलब जो फिश कलेक्ट करते हैं तो उसके लिए वो वेल्थ है. फॉर वी आर द सन्स ऑफ द सी, हम ये सी के सन्स हैं, हम इसके बेटे हैं. नो लॉन्गर डिले लेट अस हास्टन अवे इन द ट्रैक ऑफ द सी गर्ल्स कॉल, द सी इज़ अवर मदर द क्लाउड इज़ अवर ब्रदर. वो बोल रहे कि चलो चलो देरी मत करो, इट लेट्स एज हाजन अवे, चलो हमें काम पे लगना है. इन द ट्रैक ऑफ सी गर्ल्स कॉल्स, मतलब ये हमारा ही है. द सी इज़ अवर मदर, वो बोलता है कि ये जो सी है वो हमारी मम्मी है. द क्लाउड इज़ अवर ब्रदर, जो क्लाउड्स है वो हमारे ब्रदर. द वेव्स आर अवर कॉमरेड्स, जो वेव्स है वो हमारे helpers all. What throw we toes at the fall of the sun, where the hand of the sea god drives, he would hold the storm by the hair, will hide in the beast over lives. सो यहाँ पे बोल रहा है कि वो वॉट थ्रो वी टोज एट द फॉल ऑफ द सन, मतलब जैसे धूप हो जाएगी, सन डाउन हो जाएगा, वी हैव टू गेट बैक टू द वर्क, गेट बैक टू द हाउस विद द हैंड ऑफ द सी गॉड ड्राइज, मतलब जो हैंड होते सी के वो गॉड होल्ड करते. ही वुड होल्ड द स्टोम, मतलब जो भी आंधी तूफान आएगा वो अपने हेड से वो मतलब कैच कर लेंगे और हम पे कुछ हार्म नहीं होगा. विल हाइड इन द बीस्ट ओवर लीव्स, और हम लोग पत्ते के पीछे छुप जाएंगे. स्वीट इन द शेड ऑफ द कोकोनट ग्लेड एंड द सेंट ऑफ द मैंगो ग्रोव्स, एंड द स्वीट आर द सैंड ऑल द फुल ओ मून विथ द साउंड ऑफ द वॉइस वी लव. सो यहाँ पे रात होने पे आई थी. स्वीट इन द शेड ऑफ द कोकोनट ग्लेड, जो कोकोनट के पत्ते उसके नीचे, एंड द सेंट ऑफ द मैंगो ग्रूव्स, और मैंगो की जो स्मेल होती है, एंड स्वीट आर द सैंड एट द फुल ऑफ द मून, और मतलब डार्कनेस भी हो गया था, मून भी आ गया था. विद द साउंड ऑफ द वॉइस वी लव, और जो रात में आवाज़ आती है इंसेक्ट्स की वो बहुत अच्छी लगती है, और पानी की भी आवाज़ बहुत मस्त लगती है. But sweeter, O brother, the kiss of the spray and the dance of the wind while foam give. Row, brothers, row to the blue of the verge where the low sky mates with the sea. So यहाँ पे बोल रहे चलो स्वीटर और ब्रदर्स चलो फटाफट. ये तो कितनी स्पेल, ये स्प्रे ऐसे लगे जैसे कि बहुत मीठी हो. एंड द डांस ऑफ द वाइल्ड गो फोम गीस, और ये जो ऐसा लग रहा है कि जो हवा है वो डांस कर रही है, एंड पानी एंड ऑल दैट. रो ब्रदर्स रो टू द ब्लू ऑफ द वर्ल्ड, और एकदम स्काई पूरा ब्लू हो गया था, लुकिंग एब्सोल्युटली मोर ब्यूटीफुल. विद द लो स्काई मेट्स विद द साई, मतलब ये स्काई अभी ये सी से मिलने वाली है. चलो गेट बैक टू द होम नाउ. ओके, सो मूविंग टू द क्वेश्चन आंसर्स. एट व्हाट टाइम ऑफ द डे डू द फिशरमैन गो आउट टू द सी, मतलब कौन से टाइम पे जाते थे, मॉर्निंग जाते थे और इवनिंग, मतलब इवनिंग का टाइम बोलते हैं कि इवनिंग का टाइम है. व्हाट डू द फॉलोइंग रिफर्स टू, चूज फ्रॉम द वर्ड्स इन द बॉक्स. ओके, द अवेकनिंग स्काई मीन्स drawn, right? The leaping wealth of the tide, fish. He who hold the storm by the hair, God. The blue of verge, what the low sky mates with the sea, horizon.
Do the fisherman of Comrade love the sea? Pick out a few lines in support of your answer. Okay. Fourth one. Does the poem suggest joy and excitement? Yeah, courage and struggle. Give your reasons for your answers. Okay. Fifth one. What do you think the speaker is? Who is he addressing? Sixth one. Can you find the words that rhyme with the light, drives, free, grill, and call? Okay. Thank you.